दादी हर सुबह अपने आंगन में रखे केले गिनती थी, लेकिन रोज एक केला गायब हो जाता। परेशान होकर दादी ने एक रात छुपकर निगरानी की। उसने देखा कि उसका पालतू बंदर चुपके से केला उठाकर जंगल में ले जा रहा है। सुबह दादी ने पूछा, तू केले क्यों चुराता है? बंदर बोला, दादी तू मुझे सूखी रोटी देती है, मुझे भी कुछ मीठा चाहिए। दादी ने अब रोज उसे दूध, केला और गुड़ देने लगी। फिर भी बंदर उदास था। दादी ने पूछा, अब क्या हुआ? बंदर बोला, आपने तो देखा मगर लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।